हेलो दोस्तों, मैं एक सबवूफर एम्पलीफायर बनाने का सोच रहा हूँ, जिसका बोर्ड तो मैंने बहुत टाइम पहले ख़रीदा हुआ था और उसके बहुत सारे व्यूअर भी थे। अराउंड 7000 लोगों ने ये बोर्ड का व्यू किया था। तो बोर्ड तो पहले से मैंने यूट्यूब पर रख दिया था, लेकिन अभी कुछ यूज़ नहीं किया था। तो अभी मैं उसके लिए एक कैबिनेट बनाने का सोचता हूँ और उसको प्रॉपर तरीके से सेटअप करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैंने ये ट्रांसफार्मर बनवाया है 27027, 8 एम्पियर का मैंने ट्रांसफार्मर उसके लिए स्पेशल बनवाया है ऑर्डर देके। और इसमें सिर्फ एक ही वॉल्यूम लगता है, पोटेंशियोमीटर, जो मैं यहाँ लगाना चाहूँगा, और ये दो मैं इनपुट के लिए लगा दूँगा। और पीछे ये दो इनपुट के लिए और ये दो पिन, जो जैक वाला पिन भी मैं लगा दूंगा पीछे। और एक ये पुश बटन वाला भी मैं एक स्पीकर आउट के लिए मैं लगा दूंगा, ऐसा मैंने प्लान किया है। ये बोर्ड बहुत महंगा है, अराउंड 1700 रुपये इतना कुछ मैंने पे किया है। साउंड बहुत अच्छा है उसका लिंक मैं दे दूंगा, तो वहाँ से ये बोर्ड का डिटेल आप जान लेंगे। लेकिन ये बोर्ड आपको नहीं मिलेगा, दूसरा बोर्ड मिलेगा। मुझे मिल गया, लेकिन आपको दूसरा वाला मिलेगा। तो मैं उसका ये पूरा लेआउट प्लान बनाया है और उसको मैं सारा कैबिनेट के अंदर लकड़ी की कैबिनेट बनाऊंगा और उसके ऊपर मैं मेटल का कवर लगा दूंगा, जिससे ग्राउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और ऐसे लकड़ी के कैबिनेट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता, बहुत अच्छी तरह से काम करता है, हमिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं आता। मेटल के कैबिनेट में बहुत सारा हमिंग का प्रॉब्लम आता है। तो इस तरह से मैंने बनाने का ये सोचा है। तो इतने छोटे वुड पर मैं ये उसको सेट करके एक अच्छा कैबिनेट बनाने का सोच रहा हूँ। तो ये लेआउट प्लान है और उसमें LM 324N वाला IC लगाया हुआ है, जो पूरा सेटअप करता है। और उसका 600 वॉट है, लेकिन है या नहीं मुझे पता नहीं है। ये दोस्तों, मैंने एम्पलीफायर बनाया है, सबवूफर के लिए एम्पलीफायर बनाया है, जो आप देख सकते हैं। नीचे घुस गए। ये एक नॉब वाला एम्पलीफायर है, इससे पूरा कंट्रोल होता है। और उसका दो हेड ऑक्सिलरी उसको इनपुट देने के लिए है। यहाँ सेलफोन लगा देते हैं तो दूसरा एम्पलीफायर उससे चलता है। तो मैंने इस तरह से ये पूरा सेटअप कर दिया है। ये 4440 वाला एम्पलीफायर है और ये दो फ्रेडो के स्पीकर है, ये 4440 पर बजेंगे। और ये एम्पलीफायर से ये सबवूफर बजेगा। और ये सबवूफर का कनेक्शन मैंने ये पीछे उसका कनेक्शन दे दिया है। तो उसमें मैंने दो हेडफोन जैक इसलिए लगाए हैं कि जो म्यूज़िक होता है, ये म्यूज़िक इसमें से होके पहले जैक में जाएगा और यहाँ दोनों कनेक्ट किए हुए हैं, इससे ये एम्पलीफायर बजेगा। तो सेलफोन का आवाज़ यहाँ देते हैं तो दोनों एम्पलीफायर साथ में बजेंगे। अभी इसका स्विच मैं ऑन करता हूँ। ये स्विच ऑन के आगे ग्रीन लाइट आ गया, आपने देख लिया। तो अभी ये मैं साउंड उसका ऑन करता हूँ। अभी देखो, ये 44 चालू हो गया। अभी ये चालू हो गया।
अभी मैं दूसरा सॉन्ग लगा के आपको सुनाता हूँ। ये एम्पलीफायर एग्जैक्टली एक 12 इंच के वूफर के लिए बनाया है। अभी ये दूसरा चालू करता हूँ मैं। अभी ज़्यादा बेस वाला है। तो दोस्तों इस तरह से ये सब वूफर बनाया है। हेलो दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूँ वो एक सब वूफर एम्पलीफायर है जो मैंने सब वूफर के लिए बाय किया था। इसका वीडियो तो मैंने पहले डाला हुआ था, तो अभी मैंने उसको कैबिनेट में सेट कर दिया है और ये उसका आगे का वॉल्यूम है जिससे उसको कंट्रोल करते हैं। और उसका ये 27027 8 एम्पियर का ट्रांसफार्मर उसमें मैंने लगाया है, जो मैंने ऑर्डर देकर बनवाया था। और उसके पीछे मैंने ये 2 जैक लगाए हैं जिसमें सब वूफर का स्पीकर आउटपुट दे सकते हैं, और ये 2 लगाए हैं जिससे भी आउटपुट दे सकते हैं, और एक फैन लगाया है। ये पूरा लकड़ी का कैबिनेट है और इसके नीचे एल्यूमिनियम फॉल मैंने लगाया हुआ है। जैसे ट्रांसफार्मर के नीचे आप जो देख सकते हैं ऐसा एल्यूमिनियम का फॉल उसके नीचे लगाया है जिससे उसका ग्राउंड बना रहे। और यहाँ मैंने ये छोटा सा फैन के लिए 7812 का रेगुलेटर लगाया है, और यहाँ RCA पिन लगाया है, और यहाँ 2 हेडफोन जैक लगाए हैं जो सबका कनेक्शन साथ में मिलके एम्पलीफायर में जाता है। और ये ऑन ऑफ का बटन लगाया है। इस तरह से मैंने ये पूरा कैबिनेट में सेट कर दिया है। बहुत अच्छा कैबिनेट बना है, और कैबिनेट बनाने में बहुत टाइम लगता है। आइडिया करना पड़ता है कैसे बनाना है, क्या करना है, फैन लगाने का, और सबका आइडिया करके मैंने कैबिनेट बनाया था। तो बहुत अच्छा ये कैबिनेट हो गया है। तो अभी मैं उसका साउंड टेस्ट करके भी आपको बता दूंगा। तो एक बात बताना ज़रूरी है, इसलिए मैं बता देता हूँ कि ये प्रोनोर का सब वूफर है वो 1600-1700 वाट का है। ये सब एम्पलीफायर उसके लिए नहीं बनाया गया। 200-300 वाट का JBL ऐसा कुछ आता है उसके लिए ये है। और उसका हीट सिंक बहुत छोटा है,
इसलिए ये फैन का कूलिंग देने पर भी गर्म हो जाता है। इसलिए आप अगर ये परचेस करें तो हीट सिंक चेंज करें या 12 इंच का सब ऊपर लगाए, लेकिन कम वोट वाला लगाए, ज़्यादा वोट वाला नहीं लगाए। ये तो 1000, उसके लिए तो 1000 वोट चाहिए तो अच्छा चलेगा। अच्छा चलता है लेकिन गर्म होता है। ट्रांसफार्मर तो ज़रा भी गर्म नहीं होता, लेकिन इसका हीट सिंक गर्म होता है। इसलिए मैंने बता दिया कि आप अगर परचेस करते हैं, क्योंकि ये 4 मॉसफेट बहुत क्लोज लगाए हुए हैं, ऐसे क्लोज नहीं होने चाहिए। बिटवीन एक मॉसफेट से दूसरे मॉसफेट में एटलीस्ट 1 इंच का अंतर होना चाहिए और हीट सिंक बड़ा होना चाहिए। तो मैंने आपको ये बता लिया। ये इसका एम्पलीफायर का वीक पॉइंट है। ऐसे अच्छा चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए मैंने फैन के ऊपर ये कवर लगा दिया जिससे डायरेक्ट एयर उसके ऊपर जाए। इतना लाउड तो कोई सुनता भी नहीं है, फिर भी मैंने बता दिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। कैसा लगा कमेंट में कुछ लिखना।